मेरी लड़ाई हिमालय को बचाने के लिए है और ये जारी रहेगी। मेरा आंदोलन व्यर्थ नहीं गया, क्योंकि ये आगे आने वाली लड़ाई को मजबूती और दिशा देगा। जल्द ही ये देर से मेरी आवाज़ सुनी जाएगी। सत्य कभी नहीं मरता, सत्य की ही जीत होती है। हमारा लक्ष्य पहाड़ों को बचाने के लिए एक व्यापक हिमालय नीति को अस्तित्व में लाना है। हिमालय चट्टानें या पाषाण खंड नहीं है, बल्कि ये भावनाओं का एक पर्वत है और हमें अपनी संस्कृति तथा अपनी आत्मा को बचाने के लिए इसे अनिवार्य रूप से परिरक्षित और पोषित करना चाहिए। सुंदरलाल बहुगुणा। 1927। शुद्धिकरण की चीज़ों के बीच में मैं पवन हूँ और योद्धाओं के बीच में सर्वोच्च नायक राम हूँ। सागर की मछलियों के बीच में अद्भुत मकर हूँ और सभी नदियों के बीच में पवित्र गंगा हूँ। यह भगवद गीता के अध्याय 10 श्लोक 31 में लिखा है।